आज सुबह के 10 बज रहे हैं, क्योंकि मैं आज सुबह बहुत लेट उठी थी। 9 बज रहे थे, मैं आज उठी थी और 9 बजे बहुत लेट हो गया था, क्योंकि कल रात में बहुत लेट सोई थी। आज संडे भी तो था और लेट उठी भी और उठे तो आज सुबह प्लान बना कि चिकन बनने का, क्योंकि नवरात्रा आ रहा है तो 9 दिन फिर 1 मंथ खाने का नहीं रहेगा। दीपावली आ रही है, छठ पूजा आ रही है, तो 1 मंथ नॉनवेज नहीं खाने का, तो नॉनवेज बनने का प्लान हुआ। आज नॉनवेज बन रहा है, मैं आपको नॉनवेज ही खाऊंगी। क्या क्या बन रहा है? हाँ खाइए ना ना पाओ है, आओ है, आओ है ना, खाइए ना, है 4 रुपीस पे लिखा है। ना ना इतना बनी है अभी जब छोटू निकला हुआ है घूमने के लिए बाहर। कभी इसको घर पर मन ही नहीं लगता, इसलिए इसको शाम में घुमाने के लिए मैं निकली थी। वो साथ में खुशबू मैं रिकॉर्डिंग कर रही हूँ, कैमरा कर रही हूँ। बाय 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 भी कर रहा है, हमें घूम भी रहा है आराम से। कभी हमेशा चाहे क्या पानी ऐसे उतार देंगे तो देखिए छप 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 करने लगेगा, भीग जाएगा, इसलिए मैं उतारती हूँ। एकदम इतना बदमाश है, मैं ऐसे वापस झूठ है मेरा। ये देखिए चिल्ला रहा है वो मुझके बारे में, शिकायत हो रही है। तो चलो घर में फूल ये घूम रहा है और ये गाड़ी देख रहा है मेरा छोटू। इसको हर समय घूमना ही चाहिए, बाहर भी घूमना चाहता है। चलो भी, अब चलो भी, गाड़ी नहीं आ रही है बाहर पीछे, इससे पहले निकल जाएंगे हम लोग। आज पता होगा आप लोगों को कि कल मेरी वीडियो नहीं गई, आज आएंगे अपनी वीडियो देखिए। घूम रहेगा, इसमें घूमना चाहता है। एक छोटा सा तकिया इसे मारने से इनकार करता है, वो भी घूमना चाहता है। घूमना भाभी लेकिन नहीं मानता। की कोशिश कर रही है पर सो नहीं रहा है, फिर से वापस लेके इधर। इतना ही वीडियो है, मैं आपको कल दिखाती हूँ। कल की वीडियो आप में इंतजार कीजिएगा। आज तक का ये बाय।